الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. صدق الله مولانا العظيم. واجب التعظيم حضرت امام صاحب، محترم خاتم حضرات اور میرے بہت ہی پیارے نوجوان بچوں، السلام علیکم. سب سے پہلے میں آپ تمام حضرات کو ماہ رمضان، ختم قرآن، لیلۃ القدر اور مسجد کی نیو ڈیکوریشن کی مبارک پیش کرتا ہوں. یا اللہ، جس طرح اس مسجد کے امام صاحب، انتظامیہ اور نمازیوں نے تیرے گھر کو خوبصورت بنایا ہے، تو بھی جنت میں ان کو خوبصورت محل عطا فرما. اس کی برکتیں ان تمام کے گھروں کے اندر نازل ہیں. آپ لوگ کے تعاون سے الکرم مسجد اللہ کے فضل سے ترقی پذیر ہے. کبھی اس کے اوپر 3.5 لاکھ پاؤنڈ قرض تھا اور ابھی 1 جولائی سے پہلے، 13 دن پہلے، جو رقم بینک میں آئی ہے اس کے حساب سے اب 1,25,000 ٹوٹل قرضہ باقی رہ گیا، اور وہ بھی جو 13,000 ہوا ہے یہ میٹیریلائز ہو جائے، اور پچھلے 2 ہفتوں میں جو آیا ہے یہ بھی میٹیریلائز ہو جائے تو میرے خیال میں 80,000 باقی رہ جائے گا. یہ آپ کو بعد میں بتائیں گے کاؤنٹ کر کے. یس، اور پچھلے 2 ہفتوں میں جو آیا ہے وہ بھی ابھی میرے پاس 6,500 تو 20,000 اگر جائے تو نیئرلی 82,000 باقی رہ جائے. بہرحال اللہ تعالیٰ سب کا یہ قبول کر. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور خلفائے راشدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں مسجد میں صرف نماز روزے کے مسائل نہیں بتائے جاتے، وہاں عبادت کے ساتھ دنیا کے مسائل، کمیونٹی کے مسائل پر بھی گفتگو ہوتی ہے. بدقسمتی سے ہم نے اب مسجدوں کو صرف نماز روزے کے مسائل کے لیے رکھ دیا ہے، اور باقی جو مسائل ہیں ان کو ہم اگنور کر رہے ہیں، اور اس لیے ہم دنیا میں دن بدن ذلیل ہو رہے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اگر دیکھی تو ہر وقت دشمن حملہ آور ہو رہا ہے اور مسجد میں ان کے دفاع کی پلاننگ ہو رہی ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جمعہ کا خطبہ دے رہے ہیں، ظاہری آنکھ سے مدینہ کے نمازیوں کو دیکھ رہے ہیں، مگر باطنی آنکھ سے 1500 میل دور جو مجاہد جنگ کر رہے تھے ان کو دیکھ رہے ہیں. خطبے کے دوران اور وہاں سے آواز دیتے ہیں، یا ساریہ الجبل، پہاڑ کا خیال کرو، دشمن وہاں سے آ رہا ہے. اور اسلاموفوبیا نے ہماری زندگی برباد کر کے رکھ دیا. ہمیں چاہیے اس کے دفاع کے لیے کمیونٹی میں جو ہماری ریسپانسبلٹیز ہیں ہم ان کو فیل کریں اور اپنی قوم کو بتائیں کہ ہم کس طرح اس سے نجات حاصل کر سکتے ہیں. یہ ٹھیک ہے، یہ بین الاقوامی مسئلہ ہے،
اس کو بین الاقوامی دنیا حل کر سکتی ہے، لیکن برطانیہ میں رہتے ہیں جہاں تک ہم سے ممکن ہو سکتا ہے ہمیں اسلام و سعودیہ کو بڑھانے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، اسے کم کرنے کی کوشش کرنی ہم یہاں کم کیسے کر سکتے ہیں؟ میں اس کے لیے آج صرف دو باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ تو لوگ عام طور پر کرٹیسائز کرتے ہیں ہماری کمیونٹی میں یہ نقص ہے یہ نقص ہے، یس نقص ہے، لیکن اس کا ریمیڈی اس کا علاج کو نہیں بتاتا کہ نقص تو ہے اس کو دور کیسے کرے۔ میں دو نقائص بتانے جا رہا ہوں اور ان کا علاج بھی بتانے جا رہا ہوں۔ میں یہ بتاؤں گا کہ ہم اس سے کیسے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ پہلے میں یہ بتاؤں کہ یہ ملک ہمارے لیے کتنا اچھا ہے، ہمیں جتنی آزادی یہاں حاصل ہے اتنی مسلمان ممالک میں نہیں ہے۔ رات کے 1 بجے خدا نہ خواستہ اگر کسی کے گھر کو آگ لگے، کوئی زبردست بیمار ہو جائے، کسی کے گھر میں 1 بجے ڈاکو آ جائے، ہم 999 دباتے ہیں، ود ان اے منٹس پولیس، ڈاکٹر، فائر بریگیڈ، ایمبولینس ہمارے دروازے پہ ہوتی ہے اور مجھے آ کر پوچھتے نہیں کہ تیرا مذہب کیا ہے، وہ یہ نہیں پوچھتے کہ تو مسلمان ہے کہ عیسائی ہے، وہ سمجھتے ہیں یہ برٹش سٹیزن ہے اور ہماری یہ ڈیوٹی ہے کہ ہم نے اس کو بچانا ہے۔ اس ملک میں رہتے ہوئے ہم کیا مسائل کا شکار ہو رہے ہیں اور ان کا حل کیا ہے؟ ان میں سے ایک مسئلہ یہ ہے کہ پریزن میں، جیل میں سب سے زیادہ تعداد مسلمانوں کی ہے۔ اس وقت جیل کی تعداد تقریباً 86,000 ہے، ٹوٹل انمیٹ جو ہیں وہ 86,000 ہے اور یہ ہر روز بدلتی رہتی ہے، کبھی 10 اوپر ہو جاتے ہیں، کبھی 10 نیچے ہو جاتے ہیں، کبھی چھوڑا جا رہا ہے، کہیں اور آ رہا ہے۔ جوز ان کی تعداد تقریباً 3 لاکھ، وہ 0.05 ہے آبادی کے اعتبار سے، مگر پریزن میں جوز کے قیدی 0.05 ان کی آبادی کا تناسب ہے، مگر پریزن میں وہ کم ہے۔ ہندو آبادی کا تناسب سے 1.5%، پریزن میں 0.5%، 2 times down ہے مسلمان آبادی کے تناسب سے، ہم 5% پریزن میں، جو بھی سرپرائز نہیں ہے، 13,600 مسلمان پریزن میں ہیں جو اوور 15% ہے، 5% ہماری آبادی ہے اور اوور 15%، 3 times مور ہم پریزن کے اندر ہیں۔ پتا ہے ایک پریزنر پر سالانہ خرچہ کیا ہے؟ ان کے مختلف کیٹیگریز ہیں، کسی کا 40,000 خرچہ ہے سال کا، کسی کا 25,000 ہے، کسی کا 35,000 ہے، ایوریج 34,000 ہے۔ ایوریج ایک قیدی کا سال کا خرچہ 34,000 ہے، 34,000 times 13,600 $462 billion مسلمانوں کے اوپر ایک سال میں پریزن پر گورنمنٹ کا $462 million خرچ ہو رہا ہے، اور اگر
ये खर्चा 2.5 साल पर एक्सटेंड कर दिया जाए, 1 बिलियन से ज्यादा। पता बिलियन कितना आता है? 100 मिलियन का नहीं होता, 1000 मिलियन होता है तो 1 बिलियन बनता है। हम इस गवर्नमेंट को 2.5 साल के अंदर 1 बिलियन पाउंड का नुकसान दे रहे हैं। अगर हमारी यह तादाद ना होती तो इस गवर्नमेंट को सिर्फ 1 बिलियन पाउंड ना बचता, बल्कि इन 13,000 में से आधे काम कर रहे होते और वो टैक्स दे रहे होते, उनको और ज्यादा फायदा हो रहा होता। जब ये लोग सोचेंगे कि ये हमारे ऊपर कितना बर्डन बने हुए हैं, फिर वो हमारे साथ क्या बोझियों वाला अमल दोहराने के लिए तैयार नहीं हो जाएंगे? ये तो हमारे लिए मुसीबत बने हुए हैं। अब इसका हल क्या? प्रिजन में जो कैदी है मुसलमान, उनमें से 80% वो मुसलमान हैं जिन्होंने GCSE में काबिल कबूल ग्रेड ले लिए। वो GCSE फेल हुए, जस्ट 20% प्रिजन के अंदर वो मुसलमान हैं जो ग्रेजुएट हैं और वो बड़े बड़े फरार के किस्से हैं। आम तौर पर जो बच्चे हैं वो GCSE फेल, और GCSE जब फेल होते हैं काबिल कबूल ग्रेड नहीं लेते, वो अच्छी एलेवन नहीं कर सकते, वो डिग्री पे नहीं जाते और उनको अच्छी तनख्वाह नहीं मिलती, अच्छी जॉब नहीं मिलती, फिर वो BMW खरीदने के लिए ड्रग्स चोरी और गलतकारी का सहारा लेते हैं और फिर एक दिन पकड़े जाते हैं और प्रिजन के अंदर चले जाते हैं। अब हमारी जो 80% मुस्लिम आबादी जेल के अंदर है वो GCSE फेल। GCSE का इंतजार 16 साल की उम्र में होता है। अब 16 साल की उम्र में जो बच्चा GCSE में फेल हो रहा है, whose fault is this? ये किसका कसूर है? ये उस बच्चे का कसूर नहीं है, वो तो अभी पता नहीं बालिग भी हुआ है कि नहीं, ये कसूर पेरेंट्स का है। अब जनवरी 2015 में मैंने तफसील से ये अखबार में मजामी लिखे हैं, शायद आपने सब ने ना पढ़े, मैं उसका खुलासा सुना। जनवरी 2015 में एजुकेशन में जो रिजल्ट शेयर किए हैं उन्होंने बताया है कि GCSE में जो चाइनीज बच्चे हैं उनका A*5 सब्जेक्ट तक 74% रिजल्ट है। चाइनीज बच्चे सेकेंडरी स्कूल में 74% रिजल्ट दिया है, इंडियन ने 72% लिया है, बंगाली 61% लिया है, ब्लैक अफ्रीकन 56% लिया है, व्हाइट ब्रिटिश 56% लिया है, 11 पाकिस्तानी 51 बॉटम। व्हाई? सेम स्कूल सेम टीचर और ये रिजल्ट क्यों है? ये रिजल्ट इसलिए है पेरेंट्स तवज्जो नहीं दे रहे। मैं पेरेंट्स को इसका हल बताने लगा हूं। आज के बाद अगर तुम मेरे रिक्वेस्ट पर अमल करोगे तुम्हारा कोई बच्चा फेल नहीं है। वो मैं ये हमने इसके ऊपर एक्सपीरियंस किया, हमने यही सब्जेक्ट चिल्ड्रन लेकर अलक्रम स्कूल के अंदर हम उनको 75% पे ले गए। कैसे है मैं आपको बताता हूँ, आपको बताने के लिए उस्ताद मौजूद हैं, वो साल में 2 दफा तुम्हें पेरेंट्स इवेंट भी बताते हैं, तुम नहीं जाते हो, अगर तुम जाते हो तो तुम्हारे बच्चे फेल ना होते। तो मैं तुम्हें बताता हूँ इसका हल, इसका हल ये है एवरेज रेन का जो बच्चा है, मैं स्पेशल नीड और एक्स्ट्राऑर्डिनरी की बात नहीं कर रहा, मेजोरिटी एवरेज रेन की होती है। एवरेज रेन बच्चा जब स्कूल में पढ़ता है तो 50% सबक उसे जबानी याद हो जाता है। जब वो स्कूल में सबक पढ़ता है 50% उसे जबानी याद हो जाता है, और जब घर में आकर
वो एक घंटा होमवर्क करता है, तो एक घंटा जब वो होमवर्क करता है तो 25% ऐड हो जाता है। जो ही वो किताब खोलता है उसके जेहन में उस्ताद की तकरीर भी होती है तो वो फौरन उसे अचीव कर लेता है। तो जो होमवर्क बच्चा करता है उसको 75% सबक याद हो जाता है और वो 75% फ्लाइंग कलर में जीसीएसई पास करता है। लेकिन जो बच्चा 50% याद करके घर पहुंचा है और वालिदैन ने उसे ये पाबंदी नहीं लगाई कि तुम एक घंटा बैठ कर होमवर्क करो, तो 50% याद करके घर आया था, जब वालिदैन ने उसे होमवर्क के लिए नहीं बिठाया तो 25% लास्ट हो गया है, वो भूल गया है। लिहाजा साल के बाद उसका रिजल्ट 25% आएगा। लिहाजा मेरी रिक्वेस्ट ये है कि तुम अंडर 16 बच्चों के ऊपर ये पाबंदी लगाओ कि तुम जब घर में आए हो तो रोजाना एक घंटा होमवर्क करो। जो बच्चा रोजाना एक घंटा होमवर्क करेगा वो कभी फेल नहीं हो सकता। ये कितनी बड़ी ट्रेजेडी है कि इंडिया पाकिस्तान से अगर कोई बच्चा अंडर 16 यहां जीसीएसई करने के लिए आए, पता है उसका कितना खर्चा है? एटलीस्ट 15,000 pounds इन ईयर। 5,000 स्कूल वाले फीस लेते हैं, 5,000 उसका मकान का किराया, 5,000 उसका रोटी पॉकेट मनी किराया किताबें वगैरह पे चला जाता है। 15,000 pounds जो बच्चा बाहर से जीसीएसई करने के लिए आता है, प्राइवेट स्कूल में पढ़ता है, 15,000 pounds वो खर्च करता है, माँ बाप से जुदा होता है, हजारों मील सफर करता है, यहां परदेश में रहता है, यहां से वो डिग्री करके जाता है, वो 15,000 खर्च करता है। हमारे बच्चों को वही तालीम सही घर के दरवाजे पे मुयस्सर है, फिर भी हमारे बच्चे फेल हो जाएं, इससे बड़ी ट्रेजेडी भी कोई हो सकती है? तो मैं वालिदैन से ये रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि अपने बच्चों के ऊपर ये पाबंदी लगाओ, ये तुम्हारे बेनिफिट में है। अगर वो जीसीएसई पास करेंगे फिर अच्छे ए लेवल होंगे, फिर डिग्री होगी, फिर वो ड्रग्स की तरफ नहीं जाएंगे, और अगर जीसीएसई फेल हुए वो ड्रग्स की तरफ जाएंगे, वो एक दिन परिसर में जाएंगे, वो परिसर के अंदर परेशान होगा और माँ बाप घर में परेशान होगा। लिहाजा इस परेशानी से निजात हासिल करने के लिए तुम अपने बच्चों को जीसीएसई पास कराने के लिए घर में होमवर्क की पाबंदी करो, चूंकि 80% मुसलमान जेल में वो है जो जीसीएसई। ये तो मैंने नौजवानों से रिक्वेस्ट किया, नौजवानों से ये रिक्वेस्ट है कि सेम स्कूल में चाइनी बच्चे पढ़ते हैं, सेम उस्तादों के पास सेम सब्जेक्ट सेम सिलेबस सेम लिविंग स्टैंडर्ड, चाइनीज बच्चे 74%, इंडियन बच्चे 72%। क्या मैं तुमसे पूछ सकता हूँ जो अंडर 16 बैठा है कि जो चाइनीज बच्चे हैं उनके दो दिमाग होते हैं, जो इंडियन बच्चे हैं उनके दो दिमाग होते हैं? नो, सेम तुम्हारी तरह दिमाग है, मगर वो घर में होमवर्क करते हैं, तुम्हें भी होमवर्क करना चाहिए। तो जेल में हम सबसे ज्यादा हैं, इसलिए हैं कि हम तालीम में पीछे। अब जेल में तो हम सबसे ज्यादा हैं, मगर पार्लियामेंट में हम सबसे कम हैं। व्हाई? क्यों? पता है इस वक्त बरतानिया की आबादी कितनी है? 65 मिलियन। कितनी? 65 मिलियन। 65 मिलियन है, और एमपीज कितने हैं? 650। 65 मिलियन हमारी आबादी है और एमपीज है 650। 65 मिलियन डिवाइडेड बाय 650, व्हाट इज द रिजल्ट? 100,000। इसका मतलब ये है कि हर 1,00,000 आबादी के ऊपर एक एमपी बनता है। 65 मिलियन डिवाइडेड बाय 650, 1,00,000 के ऊपर एक एमपी बनता है। पता है जूस के एमपी कितने हैं और उनकी तादाद कितनी?
Jews ki tadad nearly 300,000. Is hisab se unke 3 MP hone chahiye, kyunki har 1 lakh mein ek MP banta hai. To jab unki 3 lakh abadi hai to unke 3 MP banne chahiye, ye unka haq banta hai. Lekin do you know how many MPs they have? Ye 2015 mein jo election hua hai, abhi ye clear nahi hua ki usme Jews kitne. मैंने बड़े बड़े एमपी से पूछा, उन्होंने कहा नाम सारे आ गए हैं लेकिन अभी ये डिसाइड नहीं हो सका कि उनमें जूस कितने हैं. लेकिन पिछले पार्लियामेंट में 24 जूस एमपी थे, वो क्लियर कट थे. 24 जूस एमपी थे पिछले पार्लियामेंट के अंदर, उनका हक बनता था 3 का, वो थे 24, 13 टोरी में, 9 लेबर में और 2 लिबरल में, और 24 थे. उनका हक बनता था 3 का, वो है 24. 8 टाइम्स मोर रिप्रेजेंट कर रहे हैं हिंदू, उनकी तादाद 8 लाख के करीब है. डू यू नो हाउ मेनी हिंदू एमपीज इन दिस न्यू इलेक्शन 2015? 9. उनकी 8 लाख आबादी है, उनके 8 मेंबर होने चाहिए मगर उनके 9 मेंबर हैं. वन मोर, हाउ मेनी मुस्लिम्स? 3.5 मिलियन. 35 लाख मुसलमान मौजूद हैं हमारे तादाद के एतबार से, हमारे 35 एमपी होने चाहिए क्योंकि हर 1 लाख में एक एमपी का है. हमारे 35 होने चाहिए मगर वो यार ओनली 30 हिंदू अपनी तादाद से ज्यादा, जूस अपनी तादाद से ज्यादा, मुसलमान 35 होने चाहिए थे मगर हम सिर्फ 13 हैं. वाई? अगर हिंदुओं के हिसाब से देखा जाए तो हर 8 एमपी पे 1 एमपी फालतू हो रहा है, तो हमारे कम अज कम 39 होने चाहिए. हर 8 पर 1 एमपी बढ़े तो हिंदुओं के मुकाबले में हम लें तो हमारे 39 होने चाहिए, और अगर जूस के मुकाबले में हम देखें तो उनके 3 होने चाहिए थे मगर 24 हैं, 8 टाइम्स मोर हैं. तो अगर हम 35 को 8 से ज़रा दें तो 280 हमारे होने चाहिए. अगर हम जूस का मुकाबला कर सकते हैं तो हमारे 280 होने चाहिए थे मगर हमारे 35 भी नहीं बन रहे. ये किसका कसूर है? ये हम मुसलमानों का कसूर, ये बरतानिया की बड़ी सियासी पार्टियों का कसूर है, ये दोनों मुजरिम है. हम बरतानिया की बड़ी पार्टियों से रिक्वेस्ट करते हैं कि तुम मुसलमानों के साथ ज्यादती कर रहे हो, तुम हिंदुओं को सिर्फ सीखें दे रहे हो, तुम जूस को सिर्फ सीटें दे रहे हो, मुसलमानों को उनकी तादाद के मुताबिक सिर्फ सीटें नहीं दे रहे हो, लिहाजा तुम्हारा फर्ज बनता है कि मुसलमानों के हक नसब मत करो बल्कि तुम उन्हें सिर्फ सीटें दो ताकि वो भी तादाद के हिसाब से 35 होने चाहिए. लेकिन अगर वो नहीं देते तो हमें अपना कर यूज करना चाहिए. जिस हल्के में 2 मुसलमान आपस में फाइट कर रहे हैं, मुसलमानों को चाहिए कि विनिंग पर्सन को वोट, अपनी बिरादरी इज़्ज़त देखें, अपना इलाका इज़्ज़त देखें, यह देखें कि विनिंग आदमी कौन सा है. वो अगर तुम्हारी बिरादरी का नहीं है तो भी हमें विनिंग आदमी को देना चाहिए. तो ये जो मसाइल हमारे लिए दिन ब दिन पैदा हो रही है, इसमें ठीक है, इसमें इंटरनेशनल मीडिया, नॉन मुस्लिम मीडिया का बहुत बड़ा हाथ है, लेकिन इसमें हमारा भी तो कुछ कसूर है, हमें भी तो अपना कसूर मानना चाहिए. अल्लाह आपको और मुझे अमल की तौफीक अता फरमाए. हमें मसाइल इनको मसाजिद के अंदर भी हल करना चाहिए. अगर हम मसाजिद के अंदर ये चीज़ें हल नहीं करेंगे हमारी पब्लिक को कैसे पता चलेगा, हमारी आवाम को कैसे पता चलेगा कि इस्लामोफोबिया क्यों हो रहा है? इस्लामोफोबिया इसलिए हो रहा है कि ठीक है गैर मुस्लिम भी कोशिश कर रहे हैं मगर हम भी तो कमजोरियाँ कर रहे हैं. सोचा करो कि प्रिजन में हमारे बच्चे क्यों ज्यादा हैं, सोचा करो कि जूस 3 लाख हैं और उनके 24 क्यों हैं, हिंदू 8 लाख हैं उनके 9 क्यों हैं, और हम 35 लाख हैं और हमारे 13 क्यों हैं. ये चीज़ें वो हैं जो हमें गौर करना चाहिए
अगर हम इनके ऊपर गौर नहीं करेंगे हमारा फ्यूचर खराब से खराब तर होता जाएगा, और फिर अगर खराब से खराब तर हुआ और बोलने वाली हालत यहाँ पैदा हुई तो हम तो कब्र में होंगे मगर हमारे ग्रैंड चिल्ड्रन जो हमें इतनी बड़ी बड़ी गालियाँ देंगे, अगर फरिश्तों ने हमें कब्र में बता दिया तो हमें वहाँ चैन नहीं आएगा। लिहाजा आज हमें चाहिए कि हम सोचें कि हमने फ्यूचर के लिए क्या करना है। फ्यूचर के लिए अगर आज हम प्लानिंग करेंगे तो कल हमारा फ्यूचर सही हो सकता है, अगर आज हम प्लानिंग नहीं करेंगे तो हमारा फ्यूचर खराब हो सकता है। अल्लाह आपको और मुझे अमल की तौफीक दे।